हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं अखिलेश झा साहस सलील समाचार पत्रिका एवं यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत करते हैं। जी हाँ दोस्तों, आइए आप लोगों को बताते हैं गया जिला के गोब्बा गांव में जो बजरीगंज थाना अंतर्गत में पड़ता है, वहां पे धरती के अंदर से एक अजीब सा गड़गड़ाहट का आवाज़ आता है, जिससे स्थानीय क्षेत्र में कौतूहल बना हुआ है एवं लोग इस जगह को देखने एवं इस आवाज़ को सुनने आते हैं। लोग आश्चर्यचकित हैं। हालांकि है यह क्या, फिलहाल आप लोग इस आवाज़ को सुनिए कि किस तरह से यह आवाज़ आता है।